मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबर पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें जेएच लाइव न्यूज को। और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए देखते हैं पूरे देश के मौसम का हाल। नया सिस्टम एक्टिव, छाएंगे बादल, 38 जिलों में तेज बारिश, गरज चमक, बिजली का अलर्ट। मध्य प्रदेश के सावन के महीने में एक बार फिर अरब सागर के ऊपर नया सिस्टम एक्टिव हो गया है, जिसके असर से अगले 2-3 दिनों में प्रदेश में अच्छी बारिश का दौर देखने को मिलेगा। आज से भोपाल, इंदौर, जबलपुर समेत 38 जिलों में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में भयंकर बारिश हो सकती है। भोपाल, नर्मदापुरम, जबलपुर, शहडोल, इंदौर, उज्जैन संभाग के जिलों में तेज बारिश होने की संभावना है। एमपी मौसम विभाग के अनुसार अरब सागर के ऊपर एक सिस्टम एक्टिव हो गया है, जिसके असर से अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से नमी आ रही है और कई जिलों में तेज बारिश का दौर चल पड़ा है। इससे आज बारिश की गतिविधियों में तेजी आएगी, जो 10-11 जुलाई तक जारी रहेगी। अगले 3 दिनों तक प्रदेश भर में तेज बारिश होगी। इंदौर में भी बादल छाए रहेंगे और झमाझम बारिश होने की संभावना है। वहीं ग्वालियर और जबलपुर में मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना है। एमपी मौसम विभाग की माने तो आज भोपाल, नर्मदापुरम, जबलपुर, शहडोल, इंदौर, उज्जैन संभागों के जिलों में भयंकर बारिश होने की संभावना है। पूरे प्रदेश में 3-4 दिनों तक रुक रुक कर अच्छी बारिश होने की उम्मीद बढ़ गई है। भोपाल, नर्मदापुरम, जबलपुर, शहडोल, इंदौर, उज्जैन संभाग के जिलों में जोरदार बारिश होने की संभावना है। इस दौरान ग्वालियर, सागर, चंबल संभाग के जिलों में भी गरज चमक के साथ झमाझम बारिश होगी। एमपी मौसम विभाग ने आज भोपाल, विदिशा, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, झाबुआ, रतलाम, उज्जैन, देवास, शाजापुर, मंदसौर, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, दतिया, श्योपुर, सिंगरौली, सीधी, रीवा, सतना, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, कटनी, जबलपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, पन्ना, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़ और निवाड़ी में भारी बारिश के लिए अलर्ट जारी किया गया है। वहीं बुरहानपुर, अलीराजपुर, धार, इंदौर, आगरमालवा, नीमच, ग्वालियर, भिंड, मुरैना, डिंडौरी, नरसिंहपुर, मंडला, बालाघाट, दमोह में भी भयंकर बारिश हो सकती है।